यस अ वेरी गुड मॉर्निंग. लेट अस स्टार्ट विद द रिवीजन ऑफ स्टैटिस्टिक्स. सिट प्रॉपरली ऑल ऑफ यू. इधर हो जाओ माने भी. स्ट्रेटन अप दिस लाइन. सेंटर में आ जाओ सारे आप. यू पीपल गेट अलोंग विद द वॉल. आप लोग भी सेंटर में आ जाओ. सो लेट अस स्टार्ट विद द रिवीजन ऑफ स्टैटिस्टिक्स. स्टार्टिंग विद द डेफिनेशन. Statistics is a branch with the help of which we analyze the data, we interpret the data, and then we represent the data. Right? So the word data is here. It is the collection of facts and figures. Data is a collection of facts and figures which the user collect with some definite purpose. किसी definite purpose के लिए जब user जो है वो data को collect करता है, that is called the data. Is there anything to laugh about? भाई इधर से. Collection of facts and figures is known as data. Then we did types of data. In types of data, we discussed primary data and secondary data. Primary data is that data in which the information is collected by the user himself or herself. The first hand information is collected without having any specific source, right? And secondary data is that data which is collected from the other resources, which is collected from the other resources. Number of benches of this class, if you are collecting, then that is primary data. And if you are going to collect the data of the population of the different countries, then you might have used some Sensex or some another, you can say, resources. That is called secondary data. Now the question can be like this. Four data can be given in the exam, and it might be asked you from you. That which of the following is primary data. So you should know the definition to take the correct option, that which is the primary data and which is the secondary data. Right? Chaliye. Next we have started with in which the first hand information is available. We are not so the where the sources or other resources are used to find the value of the data, that is called secondary. Now, according to this definition, you will detect if it is like there in exam, you will detect that which data is secondary and which data is primary. Then we start with the presentation of data. Data, firstly, we have learned that tabular presentation of the data. What we learned in the tabular presentation, that we are having certain categories of which we make tally marks and according frequency and give a tabular representation to the given data. Here we are using the word frequency. What is the meaning of the word frequency? What it indicates? Number of times an observation appears in the data is known as its frequency. Jitni baar koi item, koi observation kisi data mein appear karti hai,
that is called its frequency. What is the number, what is the frequency of a black shirt in your mirror? One. What is the frequency of red shirts in your mirror? One. अपनी अपनी वो है, liking है, किसी के पास red बहुत कलर होंगी जिनको ज्यादा पसंद है. Frequency means number of times an observation appears in the data is known as its frequency. And in tabular representation, we make three columns. One is of the things, another is of the tally marks, and third is of the, यहाँ पे आती है category किसी चीज की जो भी हम ले रहे हैं. Then we get it with tally marks, and then it is frequency. Right? This is called tabular representation of the data. And tabular representation of the data will be done when the data is not, you can say, in the grouped form. That means we are not making the intervals. जहाँ पे हम intervals नहीं बनाते, वहाँ पे हम जो देते हैं description, that is a tabular form of the data. इसको बोलते हैं ungrouped frequency distribution. Ungrouped, जिसमें हमने grouping नहीं करी. Then the next type is grouped type of frequency distribution. What is a grouped type of frequency distribution? In which we, that is also, that can also be, we can say that is also tabular representation of the data. But instead of having the single values, we are having the values in the groups. And that groups, they are known as intervals. On groups ko hum bolte hain intervals. Intervals, then tally marks, and then frequency. Now, when we grouped the data in, we bound the values in a particular, you can say, sequence in particular group, that is called grouped frequency distribution. That is called grouped frequency distribution. And what it, when it will happen that we will represent the data in the grouped form, when the values are, you can say, difficult to count. Right? Suppose there are difficult to write as well. Suppose there are 100 values. I'm not going to write the 100 values in this group. Okay? Main isko individually ek ek karke 100 values yahan pe nahi likhun. In that case, I have to bound the values in the in a certain group. Intervals. Okay? Suppose we are making the interval 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50, 50 to 60, 60 to 70. Suppose हमने ये interval जो है वो बनाए. अब now you have to see that there are two types of intervals. One is called exclusive form of the interval, another is called inclusive form of the intervals, right? If when I'm saying exclusive, it includes the word excluded. Exclusive name means exclude करना. Exclusive form of the intervals are those intervals in which the upper limit of the interval is excluded. That means when I am saying that 0 to 10 ki values, to aap isme 10 nahi loge, 10 will occur in the next interval. If I say anything to do the smiling, anything for your smile, special, anything special? Huh? Smile kar rahe ho aap, lagataar. Wo din ke baad aaye ho school aaj na? Keshav, I'm talking to you. So when I'm talking about 0 to 10, 10 will not fall in this interval. 10 will go to? 10 to 20. Ji, sister Janvi aayi hui aaj. Video bhi on kar liye. Kyun nahi aa rahe Janvi, kyun nahi aa rahe school? Kaun akela? Achha, take care of your grandmother Janvi. That will give you blessings. आपका नेम आ जाएगा रिकॉर्डिंग में, देख लो आ जाए फिर. दिस इज वत्सल फ्रॉम 9th, वी आस्किंग फॉर समथिंग एंड वी आर नॉट फ्री टू अकोमोडेट यू. ठीक है, कैन यू कम आफ्टरवर्ड्स? कौन, किसने मांगा? ये अटेंडेंस सिस्टर, प्रशांत सिंह फ्रॉम 9th सी होल्डिंग द कीज, क्या बात है, आपको मिली है रिस्पॉन्सिबिलिटी. चलिए, सो व्हेन वी, प्लीज आपकी कमेंटिंग की कोई जरूरत नहीं होती, ठीक है ना.
जब कभी कुछ बन जाओगे कहीं कमेंट्री करना, फिर आपकी आवाज सुनेंगे, अभी नहीं। 0 to 10 की जब हम बात करेंगे तो 10 विल नॉट फॉल इन दिस इंटरवल, 10 विल फॉल इन द नेक्स्ट इंटरवल। एंड इफ यू आर टॉकिंग अबाउट 10 to 20, 20 विल नॉट फॉल इन दिस इंटरवल, 20 विल फॉल इन द नेक्स्ट इंटरवल। दिस इज कॉल्ड एक्सक्लूसिव फॉर्म ऑफ द इंटरवल। तो इंटरवल्स के बारे में हमने कुछ सीखा था कि हर एक इंटरवल की दो लिमिट्स होती हैं, वन इज कॉल्ड द लोअर लिमिट, अनदर इज कॉल्ड अपर लिमिट। नेचुरली जिसकी वैल्यू कम है उसको हम कहते हैं लो स्कोर है इसके, और जिसकी वैल्यू ज्यादा होती है उसको हम कहते हैं इसके हाई स्कोर। और इन केस ऑफ इन फॉर्म ऑफ इंटरवल्स वी कॉल्ड इट टू बी लोअर लिमिट एंड अपर लिमिट। दिस इंटरवल इज हैविंग लोअर लिमिट एज 0, अपर लिमिट एज 10, एंड मोर ओवर दिस इंटरवल इज हैविंग लोअर लिमिट 30, अपर लिमिट 40। So you should know that what is the upper limit, what is the lower limit, because on the basis of which you will do two more formulas, width of interval, size of interval, or you can say length of interval. All this, whatever I'm writing, they are the same thing. Whether it's been asked that find the width of the interval, or like it's written size of the interval or length of the interval, all these are same thing. And what is the formula to find the width of the interval? Upper limit minus the lower limit. Upper limit में से lower limit को minus करके you can find the width of the interval. And it will happen only in the case when the intervals are continuous. Continuous in the sense, जब उनकी हर एक interval की जो length है हमारे पास वो same है। क्या आएगा? जैसे इस पूरे intervals की length आप, क्योंकि ये continuous है, you can find it from anywhere. अच्छा, कहाँ जाना है? Room number 210 में. Right? So this is upper limit minus lower limit. तो आप देख सकते हो कहाँ पे आपकी किसी भी इंटरवल को आप उठाओ, 40 to 50 को उठाओ, 50 minus 40, दिस इज इक्वल टू 10. सो विड्थ ऑफ द इंटरवल, लेंथ ऑफ द इंटरवल और द क्लास साइज, यू कैन से दिस इज इक्वल टू 10. वन मोर फॉर्मूला वी हैव डन ऑन द बेस्ड ऑफ, ऑन द बेसिस ऑफ इंटरवल्स, दैट इज कॉल्ड मिड वैल्यू or the class mark, mid value of the interval or the class mark of the interval. Formula for mid value or the class mark, Lavanya, can you tell the formula? Ritika, ek minute, Lavanya, kal ka test diya aapne, wahan pe bhi tha ye question. Ritika, upper limit, this is Ritika from 9C, now preparing herself for exam. Exams are around the corner and she knows it very well and she's telling the formula rightly. Upper limit plus lower limit divided by 2. Minus bol rahe hain ye bhai sahab. Upper limit plus, to pass it properly, lower limit divided by 2. सो दिस इज अ फॉर्मूला फॉर द, अभी अगर आपको पेपर में क्लास मार्क पूछेगा तब भी यही फॉर्मूला, मिड वैल्यू ऑफ द इंटरवल तब भी यही फॉर्मूला। हाँ जी, इंक्लूसिव को पहले एक्सक्लूसिव में चेंज करना पड़ेगा फिर, ठीक है? चलिए आप देखना, अगर अगर मैं बताती हूँ, अगर मान लो ऐसा आ भी जाता है ना, इंक्लूसिव फॉर्म है तो उसके ऑप्शन हमेशा एक्सक्लूसिव के अकॉर्डिंग भी दिए, मिड वैल्यू। Now let us discuss the inclusive form of the interval. आप इस फर्स्ट बेंच पे पता क्यों बैठते हो, ताकि आप सारी क्लास को देख सको। आओ तो जरा इस फर्स्ट बेंच पे, सीधा बोर्ड पे देखना है ना? करें सीट इंटरचेंज आपकी जिया के साथ, जिया को मैं अगर वहां पे बिठा दूं वो तब भी इधर मुंह करके बैठेगी, है ना? एक्स इंक्लूसिव इधर सीधे होके बैठो, हाँ ऐसे,
inclusive form of the intervals. जीरो टू हम लेते हैं टेन, वन टू टेन, इलेवन टू ट्वेंटी, ट्वेंटी वन टू थर्टी, थर्टी टू थर्टी वन टू फोर्टी. अब यहाँ पे जो इंटरवल्स हैं उस वो ये इंटरवल्स जहां पे खत्म है वहां से शुरू नहीं हो रहे. खत्म 10 पे हो रहे हैं, शुरू 11 पे, खत्म 20 पे, शुरू 21 पे, खत्म 30 पे, शुरू 31 पे, एंड सो ऑन. सच काइंड ऑफ इंटरवल्स. हाँ जी बेटे, सीट प्रॉपरली लिख दे. सच काइंड ऑफ इंटरवल्स दे आर कॉल्ड इंक्लूसिव फॉर्म ऑफ द इंटरवल. What kind of interval they are known as? Inclusive form of the. When we are talking about inclusive form of the interval, the upper limit of the interval will be included in the interval. जो upper limit है वो interval में include होगी. जैसे 1 to 10 है तो यहाँ पे 10 इसमें इसी में include होगा. 11 to 20 में सारी values है, 11 से लेके 20 तक की सारी values. 21 to 30 में हम किसी को छोड़ेंगे नहीं, हर एक value हम उसी में लिखेंगे. हाँ, क्योंकि 10 को कहीं तो इंक्लूड होना है ना. अगले में अगर नहीं बैठा तो पिछले में तो उसको इंक्लूड करेंगे. 10 ने क्या बिगाड़ा है कि हम उसको इंक्लूड ही ना करें. पिछले में इंक्लूड हो जाएगा, अगले में वो है ही नहीं है. बट व्हेन वी डील विद द कंस्ट्रक्शन ऑफ यू कैन से हिस्टोग्राम, देन वी नीड द एक्सक्लूसिव फॉर्म ऑफ द इंटरवल ओनली, वेयर जहां पे इंटरवल खत्म हो वहीं पे शुरू हो. ऐसे केस में हमारे इंक्लूसिव फॉर्म ऑफ द इंटरवल जो है वो हमारी हेल्प नहीं कर सकते, तो हमें इसको एक्सक्लूसिव में चेंज करना पड़ेगा. वैसे तो आपके सिलेबस में आप भी उधर मुंह करके बैठे हुए हो, आप इधर बोर्ड की तरफ, ये तो 3D रूम होना चाहिए जिसमें सारी तरफ बोर्ड हो, कि जहां देखो आपको बोर्ड ही नजर आए, कुछ और ना नजर आए. हाँ जहाँ वहां पे देखो वहां पे भी सुमिति मैम पढ़ा रहे हैं बोर्ड पे, पीछे भी, और क्या, यहाँ पे भी, वहां पे भी, वहां पे भी, सब जगह. चलो बस आपकी सजेशन नहीं मांगी किसी. अब अगर हम इसकी बात करें तो आपके सिलेबस में वही इंटरवल्स हैं जिसमें किसी भी इंटरवल की पिछली लिमिट और अगली लिमिट के बीच में डिफरेंस 1 है. आप देख लो, कोई दो इंटरवल्स ले लो, पिछले की अपर और अगले की लोअर लिमिट का डिफरेंस लो, 1 होगा. 1 इस 1 को 2 से डिवाइड करना पड़ता है, 0.5. सो 0.5 बिकम द एडजस्ट. ये जो डिफरेंस है पिछले इंटरवल की लोअर लिमिट का और अगले पिछले इंटरवल की अपर लिमिट का और अगले इंटरवल की लोअर लिमिट का कितना है, 1 है. कहीं से भी देख लो, वैसे ये 2 भी हो सकता है, 3 भी हो सकता है, पर आपके सिलेबस में 1 वाला ही है. इसलिए मैं मेथड बता रही हूँ कि जो डिफरेंस आपके पास आ जाए, दोनों का डिफरेंस 1 है, उसको 2 से डिवाइड करो, क्या बना, 0.5. सो 0.5 इट इज बिकमिंग द एडजस्टिंग फैक्टर टू मेक द इंटरवल, टू कन्वर्ट द इंटरवल फ्रॉम इंक्लूसिव फॉर्म टू एक्सक्लूसिव फॉर्म. ठीक है, सो आपके पास आ सकता है पेपर में, दीज इंटरवल्स आर गिवन विच इज द एडजस्टिंग फैक्टर टू मेक इट इन द एक्सक्लूसिव फॉर्म. तो वहां पे दो का डिफरेंस भी अगर आ गया तो मुझे मत कहना, डिफरेंस अगर 2 का है तो 2 को 2 से डिवाइड करके एडजस्टिंग फैक्टर क्या बन जाएगा, 1. डिस्टेंस अगर 3 का है, 3/2, 1.5, एडजस्टिंग फैक्टर विल बी वेरी अकॉर्डिंगली. ठीक है, कुछ भी आ सकता है, सो यू शुड प्रिपेयर योरसेल्फ. यहां पे एडजस्टिंग फैक्टर बना 0.5. हाउ दिस एडजस्टिंग फैक्टर विल वर्क ऑन दीज इंटरवल, लोअर लिमिट में से माइनस, अपर लिमिट में प्लस. लोअर लिमिट माइनस, अपर लिमिट प्लस. Now they become the exclusive form of the interval. जहां पे खत्म वहीं से शुरू. इसमें 10.5 अब इसमें include नहीं होगा, अगले में होगा. इसमें अगले. This is how
we are converting the inclusive form of the intervals to the exclusive form of the intervals. तब आपने एक हमने और टाइप ऑफ इंटरवल्स किए थे जिसमें हमने देखा कि जो इंटरवल्स की लेंथ है वो सब जगह यूनिक नहीं है, हर जगह सेम नहीं है, उनको भी एक बार डिस्कस करते हैं। You find the size of the intervals, each will differ. यहाँ 5, यहाँ 2, यहाँ पे 8, 15 minus 7, 8, 5, 10, 6. Every interval have the different size. ऐसे केस में हिस्टोग्राम ड्रॉ करने के लिए वैसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जहां पे खत्म है वहीं पे शुरू है, तो हिस्टोग्राम में तो बार से ज्वाइंट होने चाहिए, दैट्स इट, बार से ज्वाइंट हो जाएंगे। पर हिस्टोग्राम में जो रेक्टेंगल्स बनते हैं उनका एरिया फ्रीक्वेंसी के एरिया के प्रोपोर्शनल होना चाहिए, वो इस केस में नहीं बन रहा क्योंकि ये बार्स जो है वो डिफरेंट लेंथ के हैं। उसको प्रोपोर्शनल करने के लिए वी फाइंड फ्रॉम फ्रीक्वेंसी टू एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी। एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी फ्रॉम फ्रीक्वेंसी विल शिफ्ट टू एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी। एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी फाइंड करने का क्या हमने फॉर्मूला किया था? हाँ जी हर्षिता, इंटू 10 नहीं, हर्षित आप बताओ, आपकी सिस्टर बता रही है, आप भी बता दो एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला। ऐसे तो बेटे बात बनने वाली नहीं है, हर चीज को मजाक में आप लेते हो एंड यू विल सी द रिपरकशंस ऑफ दिस। और आपको मैं एक चीज बता दूं जो अभी सुनने में आ रहा है कि इस बार के पेपर तो चलो एनी हाउ पता नहीं, बट नेक्स्ट टर्म के पेपर तो इट्स 101% श्योर इट विल बी फ्रॉम बोर्ड, जहां से जिस रिजल्ट से आपको 9th से 10th में जाना है वो बोर्ड का पेपर होगा, तो बोर्ड के पेपर में कुछ भी आ सकता है, ठीक है। अब आप ब्रेक डांस मत करो, कल नागिन डांस कर रहे थे आप, ठीक है ना, तो प्लीज अपनी पढ़ाई की तरफ ध्यान दो। सीधा आपको एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला नहीं आता, कल आपने टेस्ट दिया है, क्या आपने टेस्ट प्रिपेयर किया था? धैर्य आप बताओ, गुरशान सिंह चाबियां आप जेब च रखियां, फॉर्मूला सानू आता नहीं, मोनिटर है आप क्लास से, फ्रीक्वेंसी ओवर क्लास मार्क, फ्रीक्वेंसी ओवर साइज ऑफ क्लास इनटू मिनिमम क्लास साइज, फ्रीक्वेंसी ओवर क्लास साइज इनटू मिनिमम क्लास साइज। जैसे अगर आप इसको इसकी एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी निकालना चाहते हो तो फ्रीक्वेंसी क्लास मार्क मिनिमम क्लास साइज, मिनिमम सबसे मुझे लगता है 2 है, सबसे मिनिमम क्लास साइज 2 ही है, इसी तरह से सबका फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी और क्लास साइज मैंने सेम ले लिया, सॉरी यहाँ पे क्लास साइज 2 है, इसका क्लास साइज भी 8 है, फ्रीक्वेंसी क्लास साइज 5 इंटू मिनिमम, फ्रीक्वेंसी क्लास साइज 6 इंटू मिनिमम, इंक्लूसिव को बताया तो है 0.5 इसका अभी तो बताया, 0.5 लोअर लिमिट में से सब्ट्रैक्ट अपर लिमिट में ऐड,
अभी भूल गया, बहुत अच्छी बात है। ठीक है, दीज आर द सर्टेन बेसिक टर्म्स विच यू हैव टू रिमेम्बर। हिस्टोग्राम बेटे देखो, मेकिंग ऑफ द हिस्टोग्राम में आपको कुछ भी किसी तरह से पूछा जा सकता है। दैट टू ड्रॉ दिस हिस्टोग्राम बनाना ही नहीं आना तेरा, ऐसे बन जाएगा, है ना। ग्राफ रीडिंग ऑफ हिस्टोग्राम हो सकता है। हिस्टोग्राम को ड्रॉ करने के लिए आप कौन सा स्केल यूज, प्लीज टू ड्रॉ दिस हिस्टोग्राम विच स्केल यू विल यूज, ये हो सकता है। टू ड्रॉ दिस हिस्टोग्राम यू विल कन्वर्ट द इंक्लूसिव फॉर्म टू एक्सक्लूसिव फॉर्म बाय यूजिंग विच फैक्टर, ऐसे आ सकता है। टू ड्रॉ दिस हिस्टोग्राम यू विल फाइंड द एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी, व्हाट इज द, व्हाट विल बी द एडजस्टेड फ्रीक्वेंसी ऑफ दिस इंटरवल, ऐसे आ सकता है। क्या कितने मार्क्स का है, कौन, क्या स्टैटिस्टिक्स मार्किंग स्कीम मैंने लिखवाई हुई है, आई थिंक 6 नंबर का। मैंने जब मैंने सिलेबस भेजा था ना, हर एक चैप्टर के आगे मैंने लिखा हुआ था कि इसमें से कितने मार्क्स हैं, ढूंढ लेना। ठीक है, मैं अब नहीं लिखवाऊंगी, आज जाके ग्रुप में ढूंढना मिल जाएगा। सबसे ज्यादा 8 नंबर नंबर सिस्टम का है, नंबर सिस्टम में से 8 मार्क्स का पेपर है। हाँ हाँ, मैंने जब सिलेबस, प्लीज व्हेन आई सेंड अ सिलेबस इन फ्रंट ऑफ एवरी चैप्टर आई हैव रिटन द टोटल मार्क्स जितने का उसमें से पेपर आना। हाँ जी, क्वेश्चन आपका, प्लीज प्लीज मैथ मैथ्स में डोंट गेट कंफ्यूज, इट इज फॉर 1 मार्क ईच। ये स्टडी आनी 32 मार्क्स, बहुत बार बता चुकी हूँ, प्लीज 32 मार्क्स स्टैंड अलोन एमसीक्यूज कैन कंटेन फिलिंग द ब्लैंक्स मैच ऑफ द फॉलोइंग एंड ऑल दैट, एंड 8 मार्क्स विल बी ऑफ केस स्टडी, 2 केस स्टडी ऑफ 4 मार्क्स ईच। असर्शन रीजनिंग मैथ्स में नहीं आता। चलो बस सब चुप कर जाओ। हाँ चलिए, लेट अस स्टार्ट। Draw the histogram of the data 32, 39, 42, 49, 52, 59, 62, 69, 72, 79, 82, 89, 90 to 99. Draw the histogram of the data with frequencies 14, 12, 8, 18, 10, 23, and 12. चलो शुरू करो इसको, हिस्टोग्राम बनाना है। सबसे पहले इंटरवल्स को चेक करो। रितिका कैसे इंटरवल्स हैं, रितिका कैसे इंटरवल्स हैं, प्लीज प्लीज रितिका, आप बहुत बोलते हो क्लास में, आई एम गिविंग यू द वार्निंग, प्लीज शट योर माउथ। दिस इज इंक्लूसिव फॉर्म, क्योंकि जहां पे एंड हो रहे वहां पे शुरू नहीं हो रहे, तो हिस्टोग्राम में तो ऐसे हो ही नहीं सकता कि आप पहले 32, 39, फिर थोड़ा सा गैप छोड़ के 40 to 49, फिर तो हिस्टोग्राम के बार्स के बीच में गैप आ जाएगा, दे विल नॉट लॉन्गर बी आर जॉइंट, जबकि बार्स आर जॉइंट इन केस ऑफ हिस्टोग्राम। तो फर्स्टली वी विल चेंज इट इनटू व्हिच फॉर्म, एक्सक्लूसिव फॉर्म। तुषार बिहेव योर सेल्फ, आई एम टेलिंग, एक्सक्लूसिव फॉर्म ऑफ द इंटरवल। ठीक है, कैसे चेंज करेंगे रितिका इसको एक्सक्लूसिव में, दिस इज इंक्लूसिव फॉर्म, मैंने अभी बताया कि इंक्लूसिव को एक्सक्लूसिव में कैसे चेंज करते हैं, यू टेल। दोनों में से निकालना है, दोनों में से माइनस होना है, गलत।
और अपर लिमिट में ऐड करना है, लोअर में से माइनस एंड अपर में ऐड। कुछ बच्चे कह रहे हैं कि 0.5 दोनों में से माइनस कर दो, दैट विल बी द टोटली रॉन्ग। 0.5 विल बी सबट्रैक्टेड फ्रॉम द लोअर लिमिट एंड विल बी एडेड टू द अपर लिमिट। तो ये विल बी, दिस विल बी कम 29.5। हाँ जी, फ्रीक्वेंसी को कुछ नहीं करना। लोअर लिमिट में से आप नहीं सुधर रहे। हाँ, बार बार मैं आपको बता कह रही हूँ, 0.5 लोअर लिमिट में से सब्ट्रैक्ट, अपर लिमिट में ऐड। व्हेन आई टर्न टुवर्ड द बोर्ड व्हाट यू आर डूइंग आई नो बेटर। ठीक है, अपने आप में ज्यादा ओवर स्मार्ट मत बनो। 1 को 2 से डिवाइड करके 0.5 आया है, जाग जाओ। बाद में 2 से डिवाइड, अपनी मर्जियां। तभी तो पेपर में, अब तो शीट भरने का जमाना ही नहीं रहा, नहीं तो हम जैसे बच्चे भी इतनी इतनी शीटें भर के आए होते हैं कि लगता है कि पता नहीं सारे नंबर हमारे आ जाने। क्योंकि पहले हम 0.5 सबट्रैक्ट करेंगे, फिर 1/2 से डिवाइड करेंगे, अपने आप शीट भरेगी। अब नहीं भरनी पर, चलो ड्रॉ द हिस्टोग्राम। हृदय, इतनी चीजों को कैजुअली मत लो। आप 9th में हो, आपने कल को 10th में होना है। अगर ऐसे बिहेवियर रहा तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। बहुत आपने कैजुअली लिया हुआ है स्टडीज को। ये कह देना, कह के आप छूट जाओगे मैथ्स, मैंने को मैथ्स नहीं अच्छा लगता, मैंने नहीं करना। 10th तक तो पढ़ना पड़ेगा बेटे। कैसे पास होना है अगर ऐसे ही, मतलब हमें कुछ पता ही नहीं है क्या चल रहा है क्लास में। चलिए ड्रॉ इट्स हिस्टोग्राम, ऑल ऑफ यू दिखाओ इधर, उसके ज्यादा अच्छा बनाओ। इस हिस्टोग्राम में एक गलती है, कैन एनीवन टेल मी। किंक नहीं लगा, ओरिजिन मेंशन नहीं है, स्केल भी नहीं लिखा हुआ। To write origin, it's very necessary. To make king, वैसे अब तो वो बातें नहीं नहीं है, पर आ सकता है, फिगर बना के आगे पूछा जा सकता है कि which of the following is missing in the histogram? Origin, king, scale and all that. So this is all about. We'll continue tomorrow.